लक्ष्मी। हाँ मौसी। गन्ना खाओगी? हाँ खाऊंगी। वो सामने लगे हैं, जाओ तोड़ लाओ जाके। चलो आज बहुत सारे बेर खाऊंगी। अरे वो लड़की गन्ना तोड़ रही है, चलो भैया को बताती हूँ। भैया भैया। क्या हुआ छोटी? जल्दी चलो, वो लड़की हर के खेत से गन्ना तोड़ रही है। चलो। अरे खेत वाला तो इधर ही आ रहा, भागो। अरे खेत वाला आगे भागो।